वेलकम टू सोनिया सिग्नेचर डिशेस। आज के मॉनसून स्पेशल रेसिपी में हमारा जो रेसिपी है उसका नाम है लेमन ग्रास टी। ये टी सर्दी और खांसी में बहुत ही गुणकारी है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। मसाला चाय मैं बना रही हूँ, हर्बल टी है ये। इसमें पहले डालूंगी 3/4 कप वाटर और उसमें डालूंगी ये लेमन ग्रास। इसको लेमन ग्रास बोलते हैं। ये एक बहुत ही गुणकारी प्लांट है। इसके लीव्स जो होते हैं बहुत ही गुणकारी होते हैं सर्दी और खांसी में। ये मेरा सेल्फ टेस्टेड होम रेमेडी है, जो कि मेरी ये मॉम की रेसिपी है। ये चाय में डालने से आपकी जो सर्दी और खांसी है वो केवल 2 दिनों में चली जाती है। जैसे कि माना जाता है कि सर्दी और खांसी 7 दिनों तक रहती है, लेकिन अगर आप ये लेमन ग्रास टी लोगे तो सर्दी खांसी 2 दिनों में चली जाएगी। सुबह को एक बार और शाम को एक बार ये टी आपको बना के लेना है। अभी इसमें डालूंगी जिंजर का कुटा हुआ ग्रेटेड जिंजर। वो मैंने लिया है 1/4 टीस्पून। अभी इसको अच्छी तरह बॉईल करेंगे। कब तक बॉईल करेंगे, यानी इसका जो वाटर है वो ग्रीनिश होगा तब तक इसे बॉईल करेंगे। बाद में इसमें शक्कर, टी पाउडर और दूध डालेंगे। देखिए इसको मैंने बॉईल किया है 4 मिनट्स तक और इसका कलर ग्रीनिश हो गया है चेंज। अभी इसमें शक्कर, टी पाउडर डाल के, दूध डाल के इसको नॉर्मल जैसे चाय बनाते हैं वैसे बनाना है। इसमें आप तुलसी के पत्ते और ब्लैक पेपर पाउडर वो भी डाल सकते हो। तुलसी के पत्ते, जिंजर पेस्ट, ब्लैक पेपर पाउडर ये सब डाल सकते हो और लौंग भी डाल सकते हो। लेकिन इतने ही लेमन ग्रास टी से हमें बहुत ही आराम मिलता है। सो फ्रेंड्स, लेमन ग्रास हर्बल टी इज़ रेडी। ये अगर आपने 2 बार दिन में लिया तो I bet you friends from my personal experience that you are going to get rid of the cough and cold that you have. So please do try it. Like, comment, share and subscribe to my channel, and please don't forget to press the bell button. Thanks for watching. Your suggestions are always welcome. Please ये बना के आप मुझे बताइए, कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल के बोलिए कि आपको ये कैसा लगा।